अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज से मेरी वीडियो है ट्रैक्टर चलाने की। आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगी ट्रैक्टर कैसे चलाते हैं। ठीक है, आए आपको सिखाते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं ब्रेक वगैरह, रेस वगैरह सब कुछ बताते हैं। सबसे पहले ये है ब्रेक है, ठीक है। ये आगे वाली है, वो पीछे वाली ये ब्रेक है। और ये जो है रेस है। रेस इसकी दो हैं, एक ये है पाँव के साथ रेस देते हैं, और एक यहाँ ऊपर रेस है। अगर पाँव थक जाए तो आप ये रेस भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको दिखाते हैं नेक्स्ट। उसके बाद क्लच, जैसे बाइक का क्लच होता है, इसका भी ये एक क्लच है, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं गियर। ये देखें, एक गियर ये है, ये बैक गियर है। ये आगे वाला गियर है, ये आगे लगाते हैं, ठीक है। ये बैक गियर है। और आज हम आपको दिखाएंगे। और ये स्टीयरिंग, आज हमने आपको ट्रैक्टर चला के दिखाना है कि ट्रैक्टर कैसे चलाया जाता है। बहुत ही आसान तरीके से हम ट्रैक्टर चलाते हैं। और ये हमने ट्रैक्टर की चाबी भी ले ली है। आए गाइस, आज आपको दिखाते हैं ट्रैक्टर कैसे चलाते हैं। सबसे पहले तो हम इसके बैठेंगे ऊपर, उसके बाद आपको दिखाएंगे कैसे ट्रैक्टर चलाते हैं। और यहाँ पे हम लगाएंगे ट्रैक्टर की चाबी। ये हमने चाबी लगा ली है। उसके बाद हम रखेंगे ब्रेक पे भी पाँव। उसके बाद यहाँ पे गियर पे पाँव, क्लच पे पाँव रखेंगे। उसके बाद हम इसको स्टार्ट करेंगे। ये स्टार्ट हो चुका है। अब हम आस्ता आस्ता इसका क्लच छोड़ दिया हमने आस्ता आस्ता। अभी जैसे हम रेस देंगे और ये हमारा ट्रैक्टर जा रहा है आगे, देखें। और यहाँ से हम इसको बंद भी करेंगे, ये देखें।